हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सभी। आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका अपना यूट्यूबर, आप देख लेंगे टेक्निकल, नो मस्ती नो फैट ऑनिंग इन टेक। आज बात करेंगे सबसे चीपेस्ट कीबोर्ड के बारे में जो मार्केट में आपको सिर्फ 200 रुपीज़ में अवेलेबल है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो गाइस, ये इंटेक्स का कीबोर्ड है, आपको दिख रहा होगा इसके डिब्बे पे इंटेक्स लिखा हुआ है। इस कीबोर्ड का, इंटेक्स के कीबोर्ड का नाम है कोरोना प्रो। इन लोगों ने नया मॉडल लॉन्च करा है कोरोना प्रो। अब इसके कुछ फीचर्स के बारे में बात करेंगे जो इसकी बॉक्स पे ही लिखे हुए हैं। तो देख सकते हैं इसमें यूएसबी इंटरफेस, आप इसे अपने लैपटॉप में आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें सॉफ्ट टच है, ये सिर्फ लिखने का होता है, लगता कुछ है नहीं। 200 की रेंज में आपके लिए बेटर रहेगा मेरे ख्याल से। बाकी आप अभी खोलेंगे जब देखते हैं आगे का। की स्टोरेज लाइफ टाइम 140 स्टैंड कीज है इसमें। 135 केबल लेंथ इसमें आपको मिल जाती है सिर्फ और सिर्फ 200 रुपीज़ में। तो बैक का आप कुछ देख सकते हैं, कुछ ऐसा फ्रंट है। तो देखिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ पर एक इंटेक्स की सील लगी हुई है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये देखिए खोल गया है। तो जब आप बॉक्स खोलेंगे कुछ ऐसा ये कीबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। मैं इसकी पॉइंट निकाल देता हूँ। तो देखिए कुछ ऐसा कीबोर्ड है ये, मतलब ज़्यादा हैवी भी नहीं है, बहुत लाइट वेट में है। इसके आप देख सकते हैं कीबोर्ड मतलब सही है, 200 की रेंज के हिसाब से आप देख सकते हैं। इसमें आपको दो पीछे इसकी हाइट बढ़ाने के लिए दो इसमें एक स्टैंड दिए गए हैं जिससे आप इसकी हाइट भी बढ़ा सकते हैं। ये इसकी यूएसबी पिन है जो इसमें दी गई है, और उसके 1.3 मीटर का जो आपको ये तार है, ये आपको 200 रुपये में मिल जाता है। तो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कमेंट करें, आपके सामने और ऐसी वीडियो लाते रहेंगे, जुड़े रहेंगे नेटवर्किंग के साथ। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।